सो एक्साइटेड गाइस, मेरा सामने R15 खड़ा था, मैं उधर से जा रहा था गाइस। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो गाइस, मेरा नाम है नितेश और आप देख रहे हैं मेरा चैनल। आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ प्रकृति का ऐसा खूबसूरत नजारा जहाँ जंगल और समुद्र आमने सामने खड़े हैं। अभी मैं पहुंच चुका हूँ अंडमान के शानदार लोकेशन पर। यहाँ एक तरफ घना हरा भरा जंगल और दूसरी तरफ खुला नीला समुद्र, और दोनों को एक साथ देखना सच में एक अलग ही फील लेता है। लेकिन दोस्तों, सिर्फ नीचे से देखने में मजा कहाँ। मैंने सोचा क्यों ना थोड़ा ऊपर चढ़कर पूरा व्यू लिया जाए। तो मैं अभी चढ़ रहा हूँ इस पेड़ पर, करीब 6 से 7 फीट ऊपर। थोड़ा रिस्की है लेकिन व्यू के लिए कुछ भी।